क्या आपको भी सर्दी और खांसी हो गई है? तो होम्योपैथी की ये 3 दवा जो आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। सबसे पहली एकोनाइट टैबलेट्स। अगर आपको बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है तो आप एकोनाइट का यूज़ कर सकते हैं। अगर साथ ही साथ आपको सूखी खांसी भी हो रही है तो आप ब्रायनिया का यूज़ कर सकते हैं। और साथ में अगर आपको फ़ीवर भी आ रहा है तो आप बेलाडोना मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ऐसी और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक यू।